हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ विपुल प्रजापति और मैं यहाँ आपको बताना चाहता हूँ ओप्पो A37 का अनबॉक्सिंग। यहाँ पर आप देख सकते हैं बहुत अच्छा पैकिंग और कवर मिल जाता है। अभी आपको यहाँ पर एक प्लास्टिक का कवर दिया गया है। यहाँ पर आपको 5 MP ब्यूटी कैमरा दिया जाता है। 5 इंच की टच स्क्रीन फुल HD डिस्प्ले दी जाती है। 2 GB रैम है, 16 GB इंटरनल है। अभी मैं आपको इसे खोल के दिखाता हूँ। पहले तो ये रैपर रिमूव कीजिए आप। यहाँ पर आपको अच्छा बॉक्स मिल जाता है, लोगो मिल जाता है 37, OLT सपोर्टेड है। बहुत अच्छा बॉक्स दिया जाता है यहाँ पर। अभी आप सीधा यहाँ पर मोबाइल देख सकते हैं, गोल्ड में दिया गया है। यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर लोगो मिल जाता है ओप्पो। 5 का कैमरा है विथ फ्लैश। यहाँ पर वॉल्यूम की दी गई, पावर की, और यहाँ पर सिम ट्रे है। मैं आपको दिखाता हूँ, ये साइड में रखता हूँ, बाकी एक्सेसरी बताता हूँ। ये ट्रे निकालने के लिए दी गई है, साइड में रखते हैं। कंपनी का कवर दिया जा रहा है, बहुत अच्छा कवर है, अच्छी क्वालिटी का। यहाँ पर आपको बहुत अच्छी क्वालिटी का चार्जर मिल जाता है। 5 वोल्ट का है बताया जा रहा है, और ईयरफोन दिए गए, ये भी बहुत अच्छे है, काम चलाने के लिए अच्छे है। और चार्जर और USB में दोनों में काम आता है ये केबल, आप देख सकते हैं। इसे साइड में रखते हैं। और यहाँ पर मैं आपको ट्रे निकाल के बताता हूँ। अभी मैंने इसमें डाल दी है मेमोरी और कार्ड वगैरह, आप देख सकते हैं। यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ, 2 माइक्रो नैनो सिम लगा सकते हैं यहाँ और यहाँ, और यहाँ SD कार्ड लगा सकते हैं आप। बहुत अच्छी सिस्टम दी गई है, iPhone 6 जैसे ये बिल्कुल आप देख सकते हो। सभी साइड से iPhone 6 लगता है। 3.5 ईयर के स्पीकर दी गए हैं, यहाँ ईयरफोन दी गए हैं। अभी मैं आपको स्विच ऑफ खोल के बताता। यहाँ पर मैंने स्विच ऑफ खोल दिया है। बहुत अच्छा परफॉर्मेंस हो रहा है। यहाँ पर देख सकते हैं आप। मैं आपको सेटिंग में जाता हूँ। यहाँ पर मैंने गेस्टर चालू कर दिए सभी। वैसे नॉर्मल फ़ोन में एक ही वर्जन दिया जाता है। यहाँ पर 2 आपको कलर OS मिलता है और 5.1.1 लॉलीपॉप मिल जाता है। 2 GB की रैम है और 16 GB की इंटरनल स्टोरेज दी गई है। डिवाइस का नाम आपको यहाँ पर दिख रहा है, ओप्पो A37 ऐप। अभी मैं कैमरा आपको दिखाता हूँ, बहुत अच्छा कैमरा दिया गया है।
ये फ्लैश चालू में बंद कर देता हूँ वो। बहुत अच्छा कैमरा परफॉर्मेंस है, अभी आप देख सकते हैं। यहाँ पर जो रिकॉर्डिंग हो रहा है वो अभी नॉर्मल फ़ोन से हो रहा है, इसीलिए, वरना बहुत अच्छा है। स्क्रीन पे आप देख सकते हैं। यहाँ पर आपको बहुत सारे गेस्टर मिल जाते हैं। ये मैंने स्टार्ट कर दिए, मैं आपको दिखाता हूँ। जैसे कि ऐसे सॉन्ग स्टार्ट होता है। अभी हमारे माइक्रो एसडी नहीं लगा है, इसलिए नहीं होगा शायद। और ऐसे वो करने से कैमरा ओपन होता है। ऐसे वी करने से फ्लैश लाइट ऑन होती है। डबल क्लिक से बंद हो जाता है। और बहुत सारे गेस्टर है, ऐसे डबल स्क्रीन से लॉक ओपन हो जाता है। यहाँ पर होम स्क्रीन पे डबल स्क्रीन करने से, डबल टच करने से ये बंद भी हो जाता है, देख सकते हैं आप। बहुत अच्छा परफॉर्मेंस है। वैसे पावर बटन का ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करता, क्योंकि यहाँ पर गेस्टर दिए जाते बहुत अच्छे वो। यहाँ पर आप जियो सिम लगा सकते हैं 4G, वो LTE सपोर्टेड है। ऐसे टच करने से गूगल खुल जाता है, ओके गूगल। यहाँ पर फुल रिव्यू हो गया है ओप्पो A37। मैं हूँ विपुल प्रजापति, और यहाँ पर आप लाइक और सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि मैं आगे भी ऐसे बहुत सारे नए वीडियो अपलोड करने वाला हूँ। तो आप प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। थैंक यू।